बाली सब घाटे साइड काट देते ओकुला रोड देखिपारे आपण मैंने मन इच्छा देखु पैसा लगे गाड़ी बर्तमान 41 गेर चलती टाइम देखी पार्थे 3:45 3:45 राति गाड़ी देखो उज्जवल को किसी दुशुनी तथापि माया पड़ू कारण यहाँ हूँ घन राति घन घन अंधार राति पूर्णिमा राति आलोक ट्राक्टर ट्राक्टर देखो बहुत बढ़िया जगह आज्ञा जो देख खाली गछ बहुत भल लगुच जो देख खाली मोदी फोटो मोदी बहुत उन्नति कर गछ लगे घंटा घंटा हाथी आ पल्ला पल्ला पचास 2 जन बाइक धरी उकुला रोड आज्ञा कि ना उकुला रोड गच पहाड़ पहाड़ रोड बहुत सुंदर एटा नवीन सरकार रोड आपण मैंने देखिपारे आम्बुलांस पकड़ टाके काट दो बहुत दूर देखा जा 3 किलोमीटर रहा गंडाहाती पहुँचा देखा पहाड़ गले किसी भल लगुनि कहूनी पर कहू जलप्रपात 0 किलोमीटर आम ये पहुँच जाइए देखिपारे यहाँ एंट्री गेट पहुँच जाइए
देखो गाइस मु टेंशन रो थी मोर पेट प्रॉब्लम टिके तो बर्तमान मुझे बहुत खुशी अच्छी खाली खुशी रे आउ चंगा चंगा मरी भाई गाधेबा ना न गाधेले हबो प्रबल बाहर देखिए आम गाधे ठंडार जो गरम ठंडार जो झाड़ बहुत देखो से बलिया बेहरा आम कन्या बेहरा यहाँ हूँ पत्थर ऊपर जावा आम जल गंडाहाती जलप्रपात ऊपर भ्यूटा देखा जावा चलतु आसी जाती बुडू बेहरा आम पाखु आपण चलतु प्रथम आपण ए पाउडा भावुची 5 पाउ खंड हम जहाँकि जना पड़े जंगल बहुत खुशी लगे बाहर यहाँ भावुची मो पाद रही छोट पत्थर पहाड़ पत्थर ही पत्थर चलिया बहुत मजादायक शायद मो ये रोड पकई तुम्हें भी आसिले बुली पार वाओ नाइस व्यू देखी पारे आठ भी बड़ बड़ पहाड़ अच्छे ये ऊपर चलिया पड़ो खंडार धार चलिया पड़ो आमको से तुमको भल सुंदर व्यू मिल यहाँ तल माने तलर जो ठिया वीडियो कर यू पानी तल को फ्लो दिस इज द वाटरफॉल ये पानी रखिकी मंद तल को छाड़ते जोटा कि तल देखिले झरना वगैरह लगे बहुत सुंदर लगे खरा लगे मुझे सतरे तो गुरा ना यहाँ छोटिया वाटरफॉल यहाँ गंडाहाती यहाँ गेंडाहाती वंडरफुल व्यू देख